Hello students, today we will read 4-letter words with the sound of A. Okay? देखिए ये है A-K-E, इसको पढ़ेंगे एक। क्या पढ़ेंगे? A-K-E, एक। अगर हम इसके आगे टी लगा दें तो क्या बन जाएगा? टेक। B-A-K-E, बेक। M-A-K-E, मेक। L-A-K-E, लेक। C-A-K-E, केक। F-A-K-E, फेक। W-A-K-E, वेक। N-A-K-E, नेक। S-A-K-E, सेक। अब इसे हमने अगेन रीड करना है। टेक, बेक, मेक, लेक, केक, फेक, वेक, नेक एंड सेक। नेक्स्ट वर्ड्स है हमारे पास S-A-C-K, सैक। अगर हम S को हटा दें तो ये क्या बनेगा? एक। क्या बनेगा? एक। अगर हम S लगा देते हैं तो ये क्या बनेगा? सैक। S-A-C-K, सैक। B-A-C-K, बैक। J-A-C-K, जैक। L-A-C-K, लैक। R-A-C-K, रैक। नेक्स्ट है C-A-M-E, गेम। G-A-M-E, गेम। N-A-M-E, नेम। S-A-M-E, सेम। अगेन रीड करेंगे हम इस लाइन को। सेक, सैक, बैक, जैक, लैक, रैक। केम, गेम, नेम, सेम।